गिलोय का काढ़ा बनाने के लिए ये गिलोय की डंडी को ये कुचल लिया अच्छे से। ये 2 डंडियाँ, क्योंकि डंडी छोटी है, और ये कच्ची हल्दी है, उसका इतना बड़ा टुकड़ा लिया है। और ये लौंग है 4, और काली मिर्च है, और ये 10-15 तुलसी के पत्र हैं। अब इन सबको हम इसमें डाल लेंगे। इनको कुचल लेंगे अच्छी तरह से। इसको सबको अब 2 गिलास पानी में डाल दिया, और ये गिलोय की डंडियाँ डाल दी। अब इसे गैस पे उबलने के लिए रख दिया। ये 2 गिलास पानी जब 1.5 गिलास बन जाए तब इसे एक कप या पौन कप आप ले सकते हैं। उबलने के बाद भी मैं ऐसे दिखाऊंगी। ये देखिए, अब गिलोय का काढ़ा पककर उबल कर तैयार हो चुका है, और ये काफ़ी कम हो चुका है, मतलब 1.5 गिलास के करीब हो गया है। और ये अभी इस मौसम में, किसी भी मौसम में, ये हमें सर्दी, खांसी और बदन दर्द और बुखार, इन सब से हमें बचाता है। लेना काफ़ी लाभप्रद रहता है। और ये देखिए, इतनी क्वांटिटी आप दिन भर में एक बार भी लेंगे तो काफ़ी फ़ायदेमंद होगा।